الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فادعوا الله مخلصين له الدين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر بے پایا فضل و کرم ہے، بے حد و حساب اس کا احسان ہے کہ اس نے آج ایک مرتبہ پھر شب قدر کی تلاش یا شب قدر کی عبادت کو انجام دینے کے لیے مسجد میں ہم اور آپ کو اکٹھا کیا. شب قدر کی اصل عبادت قیام ہے، دعا ہے، اللہ کا ذکر ہے، قرآن مجید کی تلاوت ہے، توبہ و استغفار ہے. یہ شب قدر کی وہ عبادتیں ہیں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے بھی انجام دی. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے، جیسے میں نے گزشتہ رات میں بھی آپ کو بتایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ پوچھا تھا کہ اللہ کے نبی، اگر مجھے شب قدر مل جائے یعنی میں رات میں عبادت کر لوں تو میں کیا دعا کروں، شب قدر میں میں کیا دعا کروں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا سکھلائی، کہا کہ تم یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اس جواب میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دو باتیں ہیں اصل میں. پہلی بات تو یہ کہ شب قدر میں دعا ہونی چاہیے، شب قدر میں دعا کی جانی چاہیے. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب پوچھا کہ میں کیا دعا کروں، اگر یہ دعا شب قدر کی خاص عبادتوں میں نہ ہوتی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام روک دیتے، منع کر دیتے، ٹوک دیتے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے نہیں کیا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سوال پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں انہیں دعا سکھلائی. اس سے یہ معلوم ہوا کہ شب قدر میں دعا ہونی چاہیے، اور دعاؤں میں خاص طور پر یہ دعا شب قدر کی دعا کے طور پہ آدمی کو مکرر اور بار بار کرنی چاہیے کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. یہ دعا آپ خاص طور پہ کرنی چاہیے. اس سے ہٹ کر بھی آدمی اپنے لیے دعا مانگے، آدمی اپنے لیے دعائیں کرے، یہ شب قدر کی عبادتوں میں سے بڑی اہم عبادت ہے. خطبہ جمعہ میں بھی میں نے آپ کے سامنے یہ بات بطور یاد دہانی کے رکھی تھی کہ حقیقت یہ ہے کہ ہم کمزوروں کا، ہم جو ہے بدعملوں کا یا کم عمل بندوں کا، دعا بہت بڑا سہارا ہے. ہمارے پاس اعمال یا پھر ہماری اپنی نیکیاں، بہت کمزور نیکیاں ہماری اور آپ کی ہیں. اللہ جانے اس میں اخلاص کتنا ہے، اللہ جانے اس میں توجہ کتنی ہے، اللہ جانے ہماری یکسوئی اس عبادت کے اندر، اعمال کے اندر کتنی، وہ اللہ ہی جانتا ہے. ہر آدمی اپنے حال کو جانتا ہے یا اس کا رب اس کے حال کو جانتا ہے. ایسی صورت میں جب ہم کمزور ہیں، عبادتوں میں کمزور ہیں، عمل میں کمزور ہیں، ہم بہت ساری چیزوں میں پیچھے ہیں، تو یہ دعا ہے جو ہماری کمی کو پورا کرتی ہے.
हमारी कमजोरी को हमारी ताकत में बदलती है, हमारे और आपकी बदअमली और बेअमली को अमल की राह दिखलाने में बुनियादी किरदार अदा करती है। ये दुआ एक ऐसी चीज है, आप देखिए अल्लाह तबारक व तआला की तमाम मखलूकात ये कर दी। दुआ जो है अल्लाह की तमाम मखलूकात करते हैं, फरिश्ते दुआ करते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों की दुआ नकल फरमाई है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और जिन्नों का मामला तो है ही, वो तो दुआ करेंगे, मोहताज है ही। अल्लाह तआला ने यह तक बयान किया कि मखलूकात भी दुआ करती हैं, मखलूकात भी दुआ करती हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते हुए यह बात बयान फरमाई कि एक चींटी दुआ कर रही थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा चींटी तक दुआ करती है। और ऐसे ही अल्लाह ताला की कौन कौन सी मखलूकात हैं अल्लाह ही बेहतर जानता है, और इन मखलूकात में से सब मखलूकात दुआ करती हैं। लेकिन भाइयों, इन सारी मखलूकात में दुआ के सबसे ज्यादा मोहताज हम जिन और इंस हैं। हम इंसान और जिन हैं इसलिए कि हम तो मुकल्लफ मखलूकात हैं। हमारी और आपकी यह बहुत बड़ी जरूरत है कि हम अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें और बकसरत दुआ करें। कबल इसके कि मैं आपके सामने दुआ की अहमियत या फजीलत पर बहुत लंबी गुफ्तगू करूं, मैं चाहता यह हूं कि बुनियादी इस मसले ही को आप समझ लें, और गुफ्तगू को मैं लंबी भी नहीं करना चाहता, बस बुनियादी मसला यह बताना चाहता हूं कि जिसकी जिंदगी में दुआ है उसकी जिंदगी में बड़ी बरकत है, जिसकी जिंदगी में दुआ है उसकी जिंदगी में बड़ी बरकत है, जिसकी जिंदगी में दुआ नहीं है उसकी जिंदगी में बड़ी बेबरकती है। अगर आप आजमा कर देखना चाहते हैं, आप परेशान हाल हैं, कसरत से दुआ कीजिए, देखिए अल्लाह ताला आपके हालात कैसे बदलता है। आप अगर बीमार हैं, अल्लाह ताला से कसरत से दुआ कीजिए, देखिए अल्लाह ताला आपको शिफा के दरवाजे कैसे खोलता है। आप कर्जदार हैं या आप किसी भी किस्म के मसाइल से दो चार हैं, दुआएं हमारी और आपकी कमी को पूरा करती हैं। ये दुआ हमारी और आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा खैर लाती है। बस मसला ये है कि हम लोगों ने दुआ को वो अहमियत नहीं दी जो अहमियत कुरान और सुन्नत में दुआ को अल्लाह तबारक व तआला ने दी हुई है। आप यकीन करें, आप यकीन करें, अगर कोई बंदा वाकई मानों में दुआ को अपनी जिंदगी का लाजिमी हिस्सा बना ले वो अल्लाह का सबसे बड़ा इबादत गुजार बंदा है। क्यों? इसलिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई कि दुआ ही असल इबादत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुस्नद अहमद वगैरह की रिवायत में यह अल्फाज आए अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ ही इबादत है। हम आम तौर पे दुआ को ये समझते हैं कि दुआ हमारी जरूरत के लिए हम मांगते हैं। यकीनन अल्लाह ताला ने हमारी जरूरतों के लिए अल्लाह को पुकारने का हुक्म दिया, अल्लाह से मांगने का हुक्म दिया, हम दुआ करते हैं। लेकिन इस्लामी शरीयत ये बताती है कि हमारी दुआ हमारी जरूरतों को पूरा करने का दरवाजा बाद में है, पहले ही अल्लाह तबारक व तआला की इबादत है। और यही सबसे पहली बात हमें अपनी जिंदगी में याद रखनी चाहिए कि हमारी दुआ हमारी इबादत है। सबसे पहले हमारी जो दुआ है वो हमारी इबादत है। किसी और के सामने मांगते हुए आदमी को झिझकना चाहिए, अल्लाह के सामने मांगते हुए शौक बढ़ना चाहिए, मैं और मांगूंगा और दुआ करूंगा, अल्लाह के सामने और गिड़गिड़ाऊंगा और अपना दामन फैलाऊंगा। ये इबादत अल्लाह तबारक व तआला की है और बड़ी अहम इबादत है। इसीलिए सबसे पहली बात जो आप याद रखें वो ये कि हमारी जिंदगियों में दुआओं का जितना अमल दखल होगा ना, उस कदर ज्यादा हमारी जिंदगी बाबरकत होगी, और दुआओं से खाली जिस कदर ज्यादा हमारी जिंदगी होगी उसी कदर ज्यादा बेबरकती मेरी और आपकी जिंदगी में होगी। अब यहां दूसरी अहम बात आपको बताना चाहूंगा, हम आमतौर पर दुआ का मतलब क्या समझते हैं, हमारे समाज में जो मतलब है वो क्या है। लोगों के पास दुआ का यही मतलब है कि सलाम फेरने के बाद इमाम साहब हाथ उठाकर दुआ करें और लोग पीछे आमीन कहें, जुमा में दुआ करें लोग आमीन कहें, ईदेन में दुआ करें लोग आमीन कहें, या कोई भी इज्तिमा हुआ इज्तिमा के इख्तिताम पर मर्द हो के खवातीन हो दुआ करें लोग आमीन कहें, या बहुत सारे घरों में जहां किसी के घर में इंतकाल होता है तो जैसे ही घर से जनाजा निकला खवातीन इकट्ठा हो गई कोई आमी दुआ कर रही पीछे आमीन कह रही। हमने दुआ का एक खास शक्ल दे दी, एक आम एक हमने एक उसका एक पैटर्न बना लिया, जबकि आपको मालूम होना चाहिए ये जो शक्लें मैंने गिनाई ना इनमें की बहुत सारी शक्लें बिदात हैं, ये दुआ नहीं है असल में, ये असल में दुआ नहीं है।
दुआ इस्लामी शरीयत में क्या है, आप इस मसले को अगर याद रखें ना, तो फिर आप यकीन करें कि हमारी और आपकी जिंदगी में हम दुआओं की बड़ी पाबंदी करेंगे। और ये मैं बताऊं आपको, हमने अपनी जिंदगी में देखा है, अपने साथियों में भी देखा है, अपने असातिजा में भी देखा है, अपने बड़े लोगों में देखा है, अपने मिलने मिलाने वाले हत्ता के बाद अवामुन्नास को भी हमने देखा है, जो दुआओं के बड़े पाबंद होते हैं उनकी जिंदगी में अल्लाह ने बड़ा अजीब सुकून दिया हुआ है। क्यों? अल्लाह ने कहा अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, लोगों सुनो कि अल्लाह के जिक्र ही से दिलों का इत्मीनान लोगों को नसीब होता है। आदमी जो सुबह से शाम तक दौड़ धूप कर रहा है, वो जिस्म के ऐशो आराम को हासिल करने के लिए कर रहा है, रूह का सुकून, दिल का इत्मीनान, दिलो दिमाग का जो चैन और सुकून है, ये कहां से मिलता है? अला बिज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के बंदो सुनो कि अल्लाह के जिक्र ही से मिलता है। और अल्लाह का जिक्र करने का एक तरीका यह है कि हम हमारी जिंदगी में दुआएं आ जाएं। अब ये दुआएं क्या हैं, अल्लाह से दुआ मांगने का मतलब क्या है? देखिए, मैं आपको पहले बताना चाहूं कि ये हाथ उठाकर जो बैठकर खास दुआ की जाती है वो एक महदूद दुआ है। असल दुआ क्या है, आपको सबसे पहले यह मालूम होना चाहिए कि आपकी अपनी जो नमाज है, और नमाज से पहले नमाज के बाद के जो मसाइल हैं, ये पूरी की पूरी दुआ ही दुआ है हमारी और आपकी जिंदगी में, पूरी की पूरी। आप देख लें, नमाज से पहले आप वजू से इब्तिदा करें, बल्कि अगर वजू को इस्तिंजा से जोड़ लें कि इस्तिंजा को भी आदमी जाए वहां से शुरू करें, तो सलाम फेर कर मस्जिद से बाहर निकलने तक आदमी की नमाज दुआओं से घिरी हुई है। बल्कि बाज अल इल्म ने तो सलात, जो अरबी में नमाज के लिए लफ्ज, उसका माना ही दुआ है, यानी लफ्ज सलात का माना ही दुआ है। अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक इतनी अहम इबादत है दुआ कि अल्लाह ने नमाज को नाम दिया, वह खुद दुआ का नाम अल्लाह ताला ने दिया है। ये हमारी और आपकी जो नमाज है ये दुआओं से भरी हुई है। अब मैं जो ये बात बताकर आपके सामने सवाल रखना चाह रहा हूं, हम जो नमाजें पढ़ते हैं इन नमाजों में दुआएं कितनी हैं, हमारी जिंदगी में, हमारी नमाज में दुआएं कितनी हैं? यानी मैं ये पूछना चाहता हूं, कितने ऐसे भाई हैं जो बाकायदा इस्तिंजा जाने से पहले, इस्तिंजा से बाहर आकर वजू करने से पहले वजू के बाद की दुआ, फिर उसके बाद मस्जिद में दाखिल होते हुए दुआ, मस्जिद में दाखिल होने के बाद नमाज की जो दुआएं तकबीर तहरीमा के बाद से शुरू करके जो सना पढ़नी है, जो दुआ इस्तिफ्ता, ये जो दुआएं हैं, और खुद नमाज के अंदर भी, मैं आपको एक बात बताऊं, हमारे और आपकी पूरी जिंदगी निकल गई, रुकू की एक दुआ याद है, सजदे की एक दुआ याद है, तशहुद की बस एक या दो दुआएं याद है, इसी पे हमारी जिंदगी निकल गई। जबकि ये जो नमाज है, इस नमाज में अल्लाह ने जो दुआएं बताई हैं, इतनी दुआएं हैं कि हम और आप अगर सिर्फ उन दुआओं को याद कर लें और उन दुआओं का एहतमाम कर लें, हमारी दुनिया और आखिरत की बेशुमार हाजतों के लिए ये काफी हो जाएंगी। मैं जो बात आज आपको याद दिलाना चाहता हूं, आप दुआ के लिए जानते हैं कि दुआ का मसला तो आपके लिए मारूफ है, आप बहुत सुनते हैं, लेकिन मैं बताना चाह रहा हूं कि दुआ में हमारी गफलत कहां हो रही, हम कहां दुआ में पीछे हो रहे हैं। हमारी नमाज में, नमाज खुद दुआ है और नमाज में दुआएं हैं, और नमाज से पहले और नमाज के बाद की जो दुआएं हैं जिनको हम अजकार कहते हैं या दुआएं कहते हैं, इन दुआओं से हमारा और आपका ताल्लुक कितना है, कैसा है, ये हम और आपको देखने समझने की जरूरत है। आज आपको जो दावत देना चाह रहा हूं सबसे पहले नंबर पे, वो ये कि सिर्फ आप ये कोशिश कीजिए कि मस्जिद में आप दाखिल होते हैं इहाते में, इस्तिंजा खाने से शुरू होकर नमाज फारिग, नमाज से फारिग होकर अपनी सवारी पर या पैदल पर जब वापस निकलते हैं, इस दौरान जितनी दुआएं किताब व सुन्नत में आई हैं ये सारी दुआएं आप सीखेंगे इंशाल्लाह। इसलिए कि यहीं से असल में दुआ की वो बरकतें मेरी और आपकी जिंदगी में आती हैं जो बरकतें हमारी जिंदगी में नहीं पाई जाती हैं। मैं आपको बताऊं, हमारे अपनी यहां मस्जिद में हम अपने बचपन में देखते थे, एक हमारे अपने बुजुर्ग थे, कुछ पढ़े लिखे नहीं है, नमाजी आदमी, लेकिन उनकी तकरीबन जिंदगी हम यही सुनते रहे, वो सुबहान अल्लाह ही पढ़ते थे, हत्ता के नमाज की रकातों में भी सुबहान अल्लाह पढ़ते थे। मसला उनका नहीं है, मसला वो तो अल्लाह ने उनको जितनी जिंदगी दी, तौफीक दी, वो चले गए। लेकिन आज हम देखें हमारी अपनी नमाजों के अंदर भी हम कितनी दुआएं पढ़ते हैं, हमारी और आपकी नमाजों में कितनी दुआएं पढ़ते हैं। जैसे अगर हम अपने आप से पूछें, हमें रुकू की कितनी दुआएं याद हैं, सजदे की कितनी दुआएं याद हैं,
तशहुद में हम कितनी दुआएं पढ़ते हैं, जबकि दुआ की कबूलियत के औकात और मुकामात में से एक मुकाम ये तशहुद का वक्त भी है, सलाम फेरने से पहले। या बाज़ अहले इल्म के मुताबिक सलाम फेरने के बाद जो दुआ की जाती ये दुआ की कबूलियत के खास औकात में से। ऐसे मौके पर जो जामे दुआएं अल्लाह के नबी ने सिखलाई, उन दुआओं को याद करके दुआ करने का एहतमाम हमारी और आपकी जिंदगी में कम है और बहुत कम है। और उसके साथ साथ ये भी आप याद रखें, सलाम फेरने के बाद के जो अजकार हैं ना, जितने अजकार आप याद कर सकते हैं याद कीजिए, बड़ी बरकत इन दुआओं के अंदर है। नमाज के बाद की जो दुआएं हैं ना, एक एक दुआ के बारे में अल्लाह के नबी ने एक से ज्यादा दुआ के बारे में, एक एक दुआ के बारे में कहा कि इतनी ज्यादा बाबरकत दुआ है। जैसे तस्बीहात जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कही, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहू अकबर, ये जो बात सिर्फ उसकी फजीलत अल्लाह के नबी ने यह बयान फरमाई कि समंदर के झाग के बराबर भी गुनाह हो सब माफ हो जाएंगे, एक दुआ की बरकत, एक दुआ की बरकत। और गुनाह माफ हो जाएगा का एक मतलब यह भी समझे आप कि गुनाह तो माफ हो ही गए, लेकिन यह हुआ कि गुनाहों की जो नहोसत हमारी जिंदगी में थी ना, वो भी खत्म हो गई साथ में। जो समझने की बात है, आमतौर पर हमारा जहन जब कहते हैं आपके गुनाह माफ हो गए तो हम खुश हैं कि चलो कयामत के दिन अल्लाह हमसे इन गुनाहों के बारे में नहीं पूछेगा। यकीनन सही बात है, लेकिन उससे बढ़कर हमें यह समझने की जरूरत है कि ये गुनाह जब मिटा दिए गए तो मेरी जिंदगी में इन गुनाहों की जो नहूसत थी, इन गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला की तरफ से जो बेबरकती मेरी जिंदगी में थी वो सब अल्लाह ताला ने खत्म कर दी। इसलिए मैं आपसे यह गुजारिश करना चाहता हूं कि सबसे पहले नमाज और मुतालिकात नमाज की जो दुआएं हैं, इन दुआओं पर मेहनत कीजिए, सीखिए। आज हम और आप बयान बहुत सुनते हैं, तकरीर बहुत सुनते हैं, वाजो नसीहत बहुत सुनते हैं, सीखते कम हैं हम। देखिए, मालूमात इकट्ठा करना एक अलग मसला है, लेकिन अमल करने के लिए कुछ चीजें सीखना एक अलग मसला है। हमें की एक बड़ी तादाद मालूमात के एतबार से माशाल्लाह बड़ी मालूमात रखती हैं, लेकिन जो अमल की जो मामलात आते हैं, जो अमली इकदामात करने की जो दुआएं हैं, अहकाम हैं, मसाइल हैं, इनको सीखने के मामले में बड़ी कमी कमजोरी नजर आती है। और उसी का एक मुजाहरा हमारी जिंदगी में दुआओं के अंदर नजर आता है। तो सबसे पहले आज अगर आप यह तय कर लेंगे कि मैं सारी दुआएं याद करूंगा और जितनी ज्यादा याद कर सकूंगा करूंगा, आप देखें आपकी जिंदगी में बहुत बड़ी बरकत अल्लाह ताला की तरफ से नजर आएगी। तो जब हम कहते हैं अल्लाह से दुआ मांगना, तो पहले नंबर पे ये दुआएं आप याद रख। इनके अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आपको एक ऐसा दीन अता फरमाया है कि 24 घंटे के जो हमारे मामूलात हैं, इन मामूलात में हमारे साथ अच्छा हो तो भी दुआएं सिखाई गई, अल्लाह ना करे हमारे साथ कुछ बुरा हो, नुकसान हो, तो भी दुआएं सिखाई गई हैं। अल्लाह करे अच्छा भी नहीं बुरा भी नहीं, सिर्फ मामूलात जिंदगी रूटीन चल रही है, वो रूटीन में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं सिखलाई हैं। किसी भी नेकी अच्छे काम या बुरे काम या किसी भी काम के पहले या बाद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई हुई जो दुआएं हैं, इन दुआओं को भी याद करने की कोशिश करें। असल में जो हम कहते हैं ना अल्लाह से दुआ मांगो कि दुआ में बड़ी बरकत है, ये सारी दुआएं उसमें शामिल हैं। दुआ सिर्फ ये नहीं है कि आप हाथ उठाकर क़िबला रुख बैठकर अपनी हाजत मांगे, असल दुआ ये है कि आप ये सारी दुआओं का एहतमाम करें अपनी जिंदगी के अंदर। आप यकीन करें, मैंने एक लफ्ज में समेट कर कहने की कोशिश की कि हमारे मामूलात जिंदगी, ये नमाज से हटकर जो भी मामूलात हैं, हर मामूल में चाहे वो अच्छा हो हमारे साथ या कुछ बुरा हो, हर दो सूरत में दुआएं सिखाई गई। अगर आपके साथ कुछ अच्छा होता है अल्हम्दुलिल्लाह कहें, अगर आपको कोई नुकसान होता है तकलीफ होती इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजून पढ़िए। कितनी दुआएं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई, हर काम से पहले, खाने से पहले, खाने के बाद, सोने से पहले, सोने के बाद, घर में दाखिल होते हुए, घर से निकलने के वक्त, इस्तिंजा खाने में दाखिल होते हुए, बाहर निकलते वक्त, वजू से पहले, वजू के बाद, आप जो है एक एक चीज देखें। कोई भी काम करना हो बिस्मिल्लाह से शुरू करें, कोई भी मसला होता है आप अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह बयान करें, यह भी दुआ है जो किसी ना किसी मुनासिबत से जोड़कर सिखाई गई। ये दुआएं भी मेरी और आपकी जिंदगी में बड़ा खैर बड़ी बरकत लाएंगी। और इसको अहले इल्म ताबीर करते हैं, खासतौर पर यह मामूलात जिंदगी की जो दुआएं, कहते हैं कि ये दरअसल आदमी की हिफाजत वैसे ही करती हैं जैसे किले में बंद फौज की हिफाजत में किला काम आता है। दुश्मन पुराने जमाने में होता यह था, लोग आमने सामने की जंग लड़ते थे ना, तो जब दुश्मन ताकतवर होता तो मैदान में निकलकर लड़ते,
आमने सामने लड़ते, लेकिन जब दुश्मन ज्यादा ताकतवर होता और फौज कमजोर होती तो वह किले के अंदर आ जाते, किले के अंदर महफूज हो जाती और दुश्मन को जो है दीवारों से सर टकराने के लिए छोड़ देती। वो जो भी हथियार इस्तेमाल करना चाहे, बम मारना चाहे, पत्थर फेंकना चाहे या आग फेंकना, जो करना चाहे वो दीवारों के साथ लड़ता रहे। हम तो इत्मीनान से अंदर हैं और इंतजार करते कि दुश्मन वहां से टकरा टकरा के इतना कमजोर हो जाए कि अगर मुझ तक पहुंचे भी तो इतना कमजोर हो कि हम कमजोर होकर भी उसके मुकाबले में ताकतवर रहें। अहले इल्म ने लिखा है कि ये मामूलात जिंदगी से पहले की जो दुआएं हैं एक मुसलमान को वैसे ही तहफ्फुज अता करती हैं जैसे किला में बंद लश्कर को किला जो है तहफ्फुज अता करता है। ये दुश्मन का शर, ये शैतान का शर, ये इबलीस और उसकी जुर्रियत का जो शर है वह इस किले से टकरा टकरा के पाश पाश हो जाता है, वह कमजोर हो जाता है। लेकिन ईमान वाले का मामला यह होता है कि ईमान वाला अंदर महफूज बैठा रहता है और कोई हमला अगर शैतान का इस किले से पार करके अंदर आ जाए तो उसका नुकसान भी होता है तो बहुत हल्का नुकसान होता है। उसकी एक मिसाल मैं आपको दूं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया गया। देखिए अल्लाह तबारक व तआला का फैसला है कि अल्लाह ताला जब किसी को आजमाना चाहे, कोई मुसीबत में दाखिल करना चाहे, आजमाइश में सारे असबाब रखते हुए भी अल्लाह आजमा सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी जिंदगी पूरी पाबंदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप नहीं तो फिर किसकी जिंदगी में पाबंदी होगी। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का असर हुआ। अहले इल्म ने लिखा है कि यहूदी जादू में बड़े मशहूर थे, बड़ा ही सख्त किस्म का जादू उसने किया था। लबीद इब्न अल आसम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कंघा और कंघे के जो बाल हैं उनके अंदर उसने जो है ये लगाया था, गिरह लगाकर जादू किया था। बड़ा सख्त किस्म का जादू अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसने किया था। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो असर हुआ था कितना, अहले इल्म ने लिखा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सिर्फ इतना असर था और वो भी सिर्फ, बाज़ अहले इल्म ने लिखा तीन दिन तक था, सिर्फ तीन दिन तक रह पाया, बड़ा ही महदूद असर। असर क्या हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लगता कि कोई काम आपने किया है, हालांकि आप नहीं किए होते लेकिन आपको लगता कि आप कर चुके हैं, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई काम किया होता लेकिन आपको लगता कि आपने नहीं किया है। इसकी शरह करते हुए अल्लामा इब्न कय्यिम ने खास तौर पे लिखा है कि ये काम से मुराद भी कोई आम काम नहीं था, बस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना महसूस होता था कि आप, नबी अलैहिस्सलाम का मामूल था कि अल्लाह के नबी हर रात अपनी एक बीवी का हक अदा किया करते थे, हर रात अल्लाह के नबी अपनी बीवी का हक अदा करते थे और अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को वो मर्दाना कुव्वत दी थी कि अल्लाह के नबी हर रात एक ना एक भी एक एक बीवी का हक अदा करते। मामूल ये था कि तमाम बीवियों के पास अल्लाह के नबी जाते, उनके साथ बैठते, थोड़ा वक्त उनके साथ गुजार कर फिर उस बीवी के पास रात पूरी गुजारते जिनकी बारी होती थी। अहले इल्म ने इब्न कय्यिम ने लिखा है कि मसला सिर्फ इतना होता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खलवत किए होते और आपको लगता कि मैंने खलवत नहीं की, या नहीं किए होते तो आपको लगता कि शायद मैं खलवत कर चुका हूं, बस इतना ही हुआ था। भाइयों मैं बताना क्या चाहता हूं, लबीद इब्न अल आसम यहूदी और उसका जो है मकर, उसकी तरफ से पूरी कोशिश जादू जो है सख्त से सख्त करने की, इसलिए कि नबी के कट्टर दुश्मन हैं, वो हिसाब किताब तो नहीं रखेंगे कि इतना ही नुकसान होना चाहिए, वो तो अल्लाह के नबी की जान लेने के लिए तुले हुए थे ना। आपको पता है यहूदियों ने कितनी साजिशें की, एक मरतबा अल्लाह के नबी कबीले बनी नजीर के अंदर हुआ ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मसले में फैसला करने के लिए गए तो पत्थर की सिल, जिसको खास तौर पर चक्की का जो पार्ट होता है, चक्की का पार्ट लेकर एक यहूदी ने चाहा कि अल्लाह के नबी के सर पर ऊपर से डाल दे, जान लेना चाहते हैं उसने कितना खतरनाक जादू किया, लेकिन अल्लाह के नबी पे असर कितना हुआ, बस इतना सा, और वो भी तीन दिन तक सिर्फ रहा। उसके बाद इब्न कय्यिम की तहकीक के मुताबिक तीन दिन रहा, उसके बाद सब खत्म हो गया। ये बरकत है असल में दुआओं की, ये खैर है जो दुआओं से मेरी और आपकी जिंदगी में आता है। दुश्मन आपका बुरा चाहेगा, दुश्मन आपका नुकसान करना चाहेगा, लेकिन ये दुआएं आपकी जिंदगी के अंदर कैसी बरकत लाएंगी, कैसी हिफाजत आपको अता करेंगी, आप अंदाजा ही नहीं लगा सकते। तो ये दुआएं जिनको हम मामूलात जिंदगी से मुताल्लिक दुआएं कहते हैं, इनका भी एहतमाम कीजिए। मैंने दो किस्म की दुआओं का जिक्र आपके सामने किया।
एक तो वो जो इबादतों से जुड़ी दुआएं हैं, इबादतों से जुड़ी आगे पीछे इबादतों में की जाने वाली दुआएं हैं, और दूसरी दुआ वो जिनको मामूलात जिंदगी से जुड़ी दुआएं हम कहते हैं। माफ कीजिए कि हमारे समाज में इन दोनों मुकामात की दुआओं को दुआ समझा ही नहीं जाता। यानी लोग ये समझते हैं दुआ का मतलब ये कि सिर्फ ये हक है अदा कर दिया, इसका हमारी रोजमर्रा की जिंदगी से कुछ लेने देना नहीं। असल यही दुआएं हैं, असल यही दुआएं हैं। इसीलिए आप देखिए नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में ये जो इज्तिमाई दुआओं का चलन है, ये अल्लाह के नबी की जिंदगी में नहीं था। वो जो आधे आधे घंटे की दुआ, दो दो घंटे की जो दुआएं की जाती इज्तिमात में किए जाते ना, लंबी लंबी दुआएं, अल्लाह के नबी की जिंदगी में ऐसी दुआओं का कोई सबूत नहीं है आपको। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में असल जो दुआएं हैं ना, ये दुआएं हैं। और इन दुआओं के बाद फिर तीसरे नंबर पर वो दुआ है जिसे हम और आप दुआ कहते हैं कि हमारी जरूरत पर हम अपना हाथ उठाते हैं। नमाज के बाद दुआ की कबूलियत के औकात आप जानते हैं, तहज्जुद के वक्त में, बारिश के नाजिल होने के वक्त है, अजान और इकामत के दरमियान है, नमाज के आखिरी हिस्से में या नमाज के बाद, फर्ज नमाज के बाद है। जो दुआ की कबूलियत के औकात हैं, इन औकात में हाथ उठाकर आप किबला रुख होकर जो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, ये भी दुआ है, ये भी दुआ है। और इन दुआओं में होता क्या है, हमारे अपने जो रोजमर्रा की दुनिया और आखिरत के लिए जो हाजतें, आम हाजतें, हर मुसलमान की जो जरूरतें हैं ना, तो ये जो दुआएं अब तक मैंने बताई ना, इबादतों से जुड़ी दुआएं, मामूलात से जुड़ी दुआएं, ये दुआएं हमारी दुनिया और आखिरत की हाजतों के लिए काफी हो जाती हैं। लेकिन उससे हटकर हर आदमी की इंफिरादी जिंदगी के कुछ मसाइल होते हैं। किसी को अपनी बीवी के हक में दुआ करना है, किसी को अपने शौहर के हक में करना है, किसी को अपनी औलाद के हक में करना है, किसी को अपने वालिदैन के हक में अलग से करना है। उसके लिए ये सारी दुआएं हैं कि आप और मैं हाथ उठाकर क़िबला रुख होकर अल्लाह ताला के सामने दुआएं किया करें, ये भी दुआ है। लेकिन इन दुआओं के अंदर भी आपको मैं बताना चाहूंगा, इस्लामी शरीयत आपको बताती है कि ये दुआएं भी दो किस्म की, ये जो दुआ हम हाथ उठाकर करते हैं ना, ये दुआएं भी दो किस्म की। एक दुआ वो है जिसे दुआए इबादत हम कहते हैं। दुआए इबादत का मतलब क्या है, हमें कोई हाजत नहीं मांगनी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ और तौसीफ, बस उसकी इबादत करना है। हमें मोहब्बत है अल्लाह से, अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए, अपने मोहब्बत की तस्कीन के लिए, और उस मोहब्बत के जज्बे को सुकून पहुंचाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला का हम जिक्र करते हैं और अल्लाह ताला की तारीफ और तौसीफ, हमदो सना बयान करने के लिए दुआ करते हैं। कैसे दुआ करते हैं, अल्लाह के नाम है, पाकीज़ा नाम है अल्लाह ताला के, 100 से ज्यादा नाम है कुरान और सुन्नत के अंदर। इन नामों को लेकर आप तारीफ करें, जैसे या रहमान, या रहीम, या हय्यू, या कय्यूम, या दल जलाली वल इकराम, या समी, या बसीर, अल्लाह के नाम बहुत सारे हैं। जो अल्लाह के नाम है ना, ये नाम लेकर सिर्फ अल्लाह की तारीफ करते जाए, अल्लाह की तारीफ ही तारीफ करते जाए। अहले इल्म ने लिखा है कि आम तौर पर अवामुन्नास का मसला ये है कि वो इस दुआ से गाफिल रहते हैं। कौन सी, जिस दुआ में आदमी हाजत नहीं मांगता लेकिन अल्लाह की तारीफ और तौसीफ करता है, सिर्फ तारीफ ही तारीफ, अल्लाह ताला की हम्द सना किबरियाई बढ़ाई, अल्लाह ताला की शान बढ़ा बताता है, अल्लाह ताला की तारीफ में पूरी दुआ निकालता है। ये जो दुआ है ना, ये हमारी जिंदगी में ये भी नहीं है, जिसे दुआए इबादत हम कहते हैं। दुआए इबादत का मतलब यह होता है कि वो दुआ जिसमें हम अपना अपनी कोई हाजत नहीं रखना चाहते लेकिन अल्लाह की तारीफ करना चाहते हैं, अल्लाह की हमदो सना बयान करना चाहते हैं, अल्लाह की किबरियाई बयान करना चाहते हैं, ये दुआ भी हमारी जिंदगी के अंदर नहीं है। देखें, इसकी एक मिसाल मैं आपकी मोटी देता हूं। आप जो है दुनिया वालों को दुनियादारी की मिसालें समझ में आती हैं, हम सब दुनिया वाले, हमें दुनियादारी की मिसालें जल्दी समझ में आती हैं, हम सब हैं, मैं भी, आप भी, सब भी। किसी आदमी के पास आप देखते हैं, हम ना करें, आप ना करें, लेकिन हम देखते जरूर हैं, कई अच्छे लोग, साहेब माल, कोई असर रसूख रखने वाला आदमी है, कोई पॉलिटिशियन है, या कोई पैसे वाला आदमी है, या कोई भी आदमी जिससे कोई फायदा हो सकता है, तो कुछ लोग क्या करते हैं, हमेशा उनकी तारीफ करते रहते हैं। क्या जब भी वो तारीफ कर रहे हैं उनको उनसे कुछ लेना है, जब भी उनकी तारीफ कर रहे हैं उनसे कुछ लेना है? नहीं, लेना तो कभी होगा, महीने में एक बार लेंगे, हफ्ते में एक बार लेंगे, या हो सकता है जिंदगी में कभी जरूरत पड़े, लेकिन फिर भी वो उनकी तारीफ करते रहते हैं। क्यों? जब आप उनकी तारीफ करते रहेंगे तो आपका एक माहौल बना रहता है, आपकी एक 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 मैदान बना रहता है कि कल आप जाकर अपनी जरूरत रखेंगे तो क्या होगा, आपकी दावत, आपकी ये जो है
आसानी से कबूल किए, इसलिए कि आपने उस आदमी के दिल में जगह बना ली है। ये इंसानों का मामला है, मामूली सा मामला। अल्लाह ताला की मिसाल इंसानों जैसी नहीं। वलिल्लाहि मथलुल आला, अल्लाह ताला के लिए मथल आला है, अल्लाह ताला की मिसाल इंसानों जैसी नहीं। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को यह बात पसंद है कि बंदा अल्लाह ताला के सामने उसकी अजमत और किबरियाई का एतराफ करे। बाज़ल इल्म ने एक बड़ा अहम नुक्ता लिखा है, ये जो अल्लाह ताला ने कहा ना कि जो अल्लाह दो, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो अल्लाह से नहीं मांगता अल्लाह उसमें नाराज होता है, उसके पीछे हिकमत क्या है? और उसके पीछे हिकमत ये है कि अल्लाह तबारक व ताला ने इंसान को मखलूकात में से बहुत ही गैर मामूली बनाया। ऐसा जहन, ऐसी अल्लाह ताला ने समझदारी दी कि पूरी कायनात को अपने मातहत बनाकर चलता है। हवाएं, पानी, ये वो अपनी जगह ताकतवर हैं, लेकिन इन हवाओं में उड़ने का सलीका इंसान के पास है, समंदरों में तैरने का सलीका इंसान के पास है, इन्हीं पत्थरों को तोड़कर, इन्हीं लोहे को पिघलाकर इंसान क्या कुछ नहीं बना ले रहा। इतना सब कुछ बनाने वाली मखलूक अल्लाह ने इंसान को बनाया, इतनी जबरदस्त मखलूक अल्लाह ने बनाया है। अल्लाह तबारक व तआला ये चाहता है जो सब कुछ झुका लेता है वो अल्लाह के सामने झुका रहे, आजीज रहे। ये जो पहलू है ना कि दुआ में बंदा अपने आप को अल्लाह के सामने झुकाए रखता है, आजीज रखता है, ये असल दुआ है। अल्लाह ताला को ये दुआ पसंद है। असल में अल्लाह ताला को ये दुआ पसंद है कि बंदा यूं कहे कि मैं यकीनन बहुत कुछ हूं लेकिन तेरे सामने मैं कुछ नहीं हूं। ये आप बार बार कहें, इकरार करें, और जितने हम अल्लाह के सामने आजीज होंगे हकीकत में हम उतने बड़े होंगे अल्लाह के पास। तो ये जो दुआ है जिसे मैंने कहा ना कि दुआए इबादत, हमारी हाजत हमारी जरूरत से आगे बढ़कर अपने आप का इज्ज, इंकिसार, इफ्तिकार, हाजतमंदी, हमारी अपनी मजबूरी, हमारी और अपनी बेबसी, अल्लाह के सामने हमारी मोहताजी, फकीरी, अल्लाह के सामने अपने आप की नफी करना, हम कुछ नहीं, जो कुछ है तेरे करम से है वरना कुछ नहीं है, ये अल्लाह तबारक व तआला को बहुत पसंद है। और अल्लाह तबारक व तआला जब बंदे इस सतह पर उतर कर दुआ करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला को बंदों की ये अदा पसंद आती है, बंदों की यादा पसंद आती है। अल्लाह बेनियाज है, याद रखें यह बात, अल्लाह ताला को हमारी दुआओं की जरूरत नहीं। लेकिन जब बंदे इस सतह पे उतरते हैं तो अल्लाह ताला को बंदों की यह अदा पसंद आती है, अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है। और इस तीसरी किस्म की जो दुआ में यह दुआए इबादत का पहलू है, इसके साथ आती है दुआए मसला या दुआए सवाल, यानी हमारी हाजतें पूछना, जो भी हमारी जरूरत है अल्लाह से मांगना, जो भी अल्लाह हमारी जरूरत है अल्लाह ताला के सामने मांगना। एक बहुत बड़ी गलत फहमी, बाज लोग ये कहते हैं कि अल्लाह ताला को मालूम है, लोग कहते हैं ना, बहुत सारे लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला को तो मालूम है मेरी क्या जरूरत है, बगावत है ये कहना, बगावत, सरकशी है, ये तकब्बुर की अलामत है कि आदमी कहता है अल्लाह को मालूम है। तो क्या हुआ, जरूरत तेरी है आके मांग अल्लाह के सामने, अल्लाह ने यह थोड़ी कहा कि जो है तुम मांगोगे तभी मुझे पता चलेगा, अब अल्लाह ताला को मालूम है इसलिए मैं नहीं मांगूंगा। ये तकब्बुर का एक दर्जा है। और आमतौर पे आप देखो ये जुमला बोलने वाला इंसान वही होगा जिसके मिजाज में तकब्बुर होगा, अपनी आम जिंदगी में आप उसे देखेंगे वो मुतकब्बिराना मिजाज का होगा, या कम से कम वो अपनी महदूद जिंदगी में मुतकब्बिराना चाल का आदि होगा। देखो दुनिया वालों के सामने ही तकब्बुर करे बंदा तो अल्लाह को पसंद नहीं, जो अल्लाह से दुआ मांगने में तकब्बुर करे वो तो अल्लाह ताला के पास बहुत बुरा होगा। इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरून अन इबादती, जो मुझसे दुआ मांगने में तकब्बुर करते हैं, सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, जहन्नम में जलील और रुस्वा होकर दाखिल होंगे। तो ये जो दुआए सवाल है मांगने वाली कि अल्लाह के सामने जाकर हम मांगेंगे अपनी हाजत और मांगे, और अब बात याद रखें, हम में से बहुत सारे लोग क्या करते हैं पता है, काम काज करते हैं, जो काम उनकी पकड़ में नजर आता है, उनकी हदूद में नजर आता है, उनके इख्तियार में नजर आता है, वहां दुआ नहीं करते हैं हम में से बहुत सारे लोग। ये दुआए सवाल जो है हाजतमंदी की भी दुआ है, इसमें भी अल्लाह से दुआ मांगने में बेनियाज हो जाते हैं। कहां, जहां मामलात नॉर्मल चल रहे हैं, सब ठीक ठाक चल रहा है, यहां दुआ नहीं करते हम, जहां मामला फंसता नजर आता वहां हमारी दुआएं ज्यादा होती, ये कमजोरी है, ये कमजोरी है। आपको जब भी जरूरत पड़े आपको असबाब पूरे इख्तियार करना है, लेकिन असबाब से ज्यादा मुसब्बिबुल असबाब से मांगना है आपको। आप निकल रहे हैं सफर पे, निकल रहे हैं, आपके पास सारी है, तो आप कहेंगे सारी तैयारी निकल, नहीं, अल्लाह से दुआ करो। आप मिसाल के तौर पर घर में जो है कमाई धमाई कर रहे हैं, सब ठीक ठाक चल रहा है, कहेंगे सब व्यापार बराबर चल रहा है सब कुछ, नहीं, दुआ मांगो। हमारी हाजतें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक पल हम गाफिल होकर पूरी नहीं कर सकते।
ये वो मुकामात हैं जहां हम और आप दुआ करने में गफलत का शिकार होते हैं। तो आज जो बात मैं असल में आप हजरात के सामने रखना चाहता था उनमें यह बात भी बड़ी अहम है कि ये देखें कि जहां हमें सवाल करना चाहिए, मांगना है, वो मांगने की जो दुआ है उसमें भी हमारे अंदर कमजोरी ये है कि जहां फंसते हैं, जहां अटकते हैं, कोई बीमार हो गए, इंतहाई शदीद बीमार, तब खूब लंबी दुआएं होती हैं। नहीं, मामूल के हालात में भी जो है आप दुआ कीजिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नसीहत ये भी थी, कहते थे तअर्रफ इलल्लाहि फिर्रखा यअरिफुका फिश्शिद्दा, जब खुशहाली रहे तब अल्लाह ताला से बनाए रखो ताल्लुकात, तो अल्लाह तबारक व तआला भी तुम्हारे मुश्किल वक्त में तुम्हें पूरी तरह से याद रखेगा, तुम्हारे हालात पूरा कर देगा। ये जो हमारे और आपका मिजाज है कि ये जो दुआए सवाल, हाजतमंदी का सवाल भी, कहीं गाड़ी फंसती है या डर है नुकसान का, या कोई बहुत बड़ा मसला दाव पे लगा है, बड़ा सरमाया दाव पे लगा है, इमेज दाव पे लगी है, कोई बड़ा मसला, तब गिड़गिड़ाते नहीं। जब सब कुछ हमारे इख्तियार में नजर आए तब भी बेबस बन के अल्लाह से दुआ मांगो, असबाब इख्तियार करो, लेकिन मांगो बेबस बनकर, अल्लाह ताला को यह अदा पसंद आती है। हाजिर ने गिरामी, आज के दर्स में असल में मुझे ज्यादा कोई बातें नहीं कहनी थी, बुनियादी तौर पर जो बात मुझे आपके सामने रखनी थी वो ये कि ये जो दुआ है ये शबे कदर की दुआओं में, शबे कदर की इबादतों में से एक बड़ी अहम इबादत है, और उसके साथ साथ हमारी जिंदगी का आगाज और अंजाम दुआओं से जुड़ा हुआ है। हमारी जिंदगी के सभी मामला दुआओं से जुड़े हुए हैं, लेकिन हमसे दुआ में कहां कहां गफलत हो रही है, ये कुछ पहलू असल में मैं आपके सामने नुमाया करना चाह रहा था। मैं फिर से गिना दूं, सिर्फ चार बातें मैंने कही आज के दर्स में, सिर्फ चार बातें मैंने कही। एक तो ये कि इबादतों से मुताल्लिक जुमला दुआएं, पहले की, बाद की, इबादतों के दरमियान की, और एक से जायद अगर दुआ है तो उन सारी दुआओं को याद करें, पाबंदी करें। दूसरी तरफ मामूलाते जिंदगी से मुताल्लिक जो दुआएं हैं उन दुआओं को भी याद करें, उनकी पाबंदी करें। तीसरे नंबर पे मैंने कहा दुआ जो मांगते हैं अल्लाह के सामने नमाजों के बाद वगैरह, ये औकात, मुख्तलिफ औकात में, इसमें भी दो किस्म की दुआएं, एक दुआए इबादत है, अल्लाह की तारीफ और तौसीफ है, अल्लाह की बड़ाई और बुजुर्गी बयान करते रहना, इस दुआ की भी अपनी जिंदगी में आदत डालिए, यह दुआ भी अपनी जिंदगी में लाइए। ये नहीं कि जब जरूरत होगी तभी दुआ करेंगे, नहीं, अल्लाह ताला की तारीफ और तौसीफ के लिए भी दुआ कीजिए। और चौथा मसला जो मैंने बयान किया वो ये कि हाजत रवाय, हाजत रवी के लिए, अपनी हाजत को पाने के लिए, जरूरत को पाने के लिए भी दुआ कीजिए, तो उस वक्त ही नहीं जब मामला फंसे, बल्कि जिंदगी के हर मामले में अल्लाह ताला से दुआ कीजिए, हर जरूरत के लिए अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि ये दुआ जिसकी जिंदगी में है उसकी जिंदगी दुनिया में भी बाबरकत है और आखिरत में भी अल्लाह ताला बरकतों से माला माल करेगा, और जिसकी जिंदगी में दुआएं जितनी कम हैं उतनी ही ज्यादा बेबरकती उसकी जिंदगी के अंदर नजर आती है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को जो बातें मैंने कही आपने सुनी, हम और आपको अल्लाह ताला कहने और सुनने से ज्यादा उन बातों को समझ कर इन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला दुआ की इस अजीम इबादत को अपनी जिंदगी का मामूल बनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारी और आपकी मगफिरत फरमाए, और हम में से जो लोग इस रमजान के महीने में अब तक अल्लाह ताला के पास उसकी नजात के मुस्तहिक नहीं बन पाए, अल्लाह हम सबको जहन्नम से आजादी का परवाना अता फरमाए, हम सबको अल्लाह ताला जहन्नम से छुटकारा नसीब फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।